आप लोग कभी गौर किए कि जब हम लोग ट्रांसफार्मर के पास से गुजरते हैं तो एक अजीब सी साउंड आती है। आखिर इसका क्या रीजन है? इसको जानने के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। पहला रीजन होता है एसी करंट से कोर की मेटल शीट्स बार बार कंप्रेस और एक्सपेंड होती है और ये वाइब्रेशन हुम साउंड क्रिएट करती है। दूसरा रीजन 50 हर्ट्ज करंट कोर 100 बार वाइब्रेट करता है हर सेकंड, इसलिए साउंड कंटिन्यूअस लगती है। तीसरा रीजन होता है जितना ज्यादा लोड रहता है उतनी ज्यादा कोर वाइब्रेशन और साउंड भी हेवी हो जाता है। वो जो साउंड होती है वो कोई डेंजर साउंड नहीं होती बल्कि एक नॉर्मल साउंड होती है।